आतंक का दूसरा नाम बाबू भाई। ये क्या है? मैंने तुमको कितनी बार मना की बीड़ी ना पियो, चोरी करते समय खांसी आई तो जान ले लेंगे तुम्हारा। अरे देवा। तो फिर बीड़ी पीने लगा, बीड़ी फेंक नीचे उतर। अमेरिका क्या कहता था? कौन है ये लोग? तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। हाथ थारी बाहर